So I wrote on the board, either you can take cost of revenue from operation as numerator in your ITR. If it is possible to calculate it, my priority is always with it. But if it is not given in the question or it is not possible to calculate it, then revenue from operation can be replaced with it. Then denominator in the formula is average inventory, which is to be calculated by opening stock plus closing stock divided by 2. But if in the question opening stock is not being given, then only closing stock will become your denominator. So let's see 68th illustration. We have opening and closing. Yes, COGS is not directly being given. So I am going to calculate it first of all. Cost of revenue from operation. Samya, kya formula bola tha maine? COGS ka formula bolo jo plus 1 mein kiya hua hai. Opening inventory plus net purchases plus direct expenses minus closing inventory. Direct expenses minus closing inventory, right? So opening inventory is given in the question, that is 30,000. Purchase return नहीं दे रखा तो ना सही, वही मेरी net purchases हो जाएंगी 69,000. Direct expenses में क्या आता है बेटा जी? सामान को खरीद के लेके आने का रास्ते का खर्चा. कैरेज इनवर्ड इज ऑलवेज डायरेक्ट एक्सपेंस, कैरेज आउटवर्ड इज ऑलवेज इनडायरेक्ट एक्सपेंस. सिमिलरली फ्रेट आउटवर्ड नहीं होगा, फ्रेट इनवर्ड होगा डायरेक्ट. तो फ्रेट यू विल लीव, ठीक है, फ्रेट इज ओनली टू कंफ्यूज यू. फ्रेट आउटवर्ड का मतलब क्या, जब आपने सामान बेचा, अपने कस्टमर्स तक सामान भेजने का आपने किराया पे किया, सो दैट फ्रेट आउटवर्ड इज नॉट योर डायरेक्ट एक्सपेंस, राइट? So this is what 3,000 direct expenses minus closing wages is also direct. सिखाया हुआ है ना? Final accounts plus one में किया हुआ है ना? Wages are my direct expense, right? Wages are also to be added. Wages are 4,500 and the closing inventory is 9,000. निकालो जी cost of revenue from operation. This is 99, 1,02,000, 1,02,000, 1,06,500. 1,06,500, 9,000 बीच में से डिडक्ट करिए, 97,500 डन, मैचिंग विद द बुक. 97,500 इज योर कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन. नाउ हाउ टू कैलकुलेट एवरेज इन्वेंट्री? दिस इज ओपनिंग इन्वेंट्री, दिस इज क्लोजिंग इन्वेंट्री. सो ओपनिंग इज 30,000, क्लोजिंग इज 9,000. एवरेज इन्वेंट्री निकालो. Average inventory is equal to 39,000 divided by 2. So that comes to you. Formula mein put karo. 97,500 divided by 19,500. So it is going or being cancelled with 5. Your answer comes to you 5 times. Saal mein 5 baar aap naya stock khareedte hain aur bech dete hain. So satisfactory ratio hai, achhi efficiency hai hamari concern ki. ठीक है, 2 महीने से थोड़ा सा ज्यादा टाइम पीरियड के लिए सामान पड़ा रहता है गोडाउन में और बिक जाता है. कम एट 69 रेशियो इलस्ट्रेशन. एवरीबॉडी विल सी वंस अगेन द फॉर्मूला इज कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन. I will be calling it CORFO. And if it is revenue from operation, I will be calling it RFO. Done? Divided by, bolo, average inventory. And every time answer is N times. This is N by, this is inventory. Come to the information given. Cost of revenue from operation is directly given in the question. So 3 lakh numerator is there. Purchases ki mere ko zarurat hi nahi padi. Yes. Now purchases will help me to calculate closing inventory. Dekhna jara. CORFO kiske barabar hai? Opening inventory plus purchases plus direct expenses. Kyunki question mein closing inventory nahi hai. Theek hai? CORFO is equal to 3 lakh. Opening inventory he is giving me in the question 60,000. Purchases he is also giving me in the question 3,30,000. डायरेक्ट एक्सपेंस नहीं दे रहा तो मैं निल मानूंगी. कांट वी कैलकुलेट क्लोजिंग इन्वेंट्री? कर सकते हैं ना? ये कितना माना?
390 इधर जाके माइनस होगा, माइनस 90,000 आ जाएगा, माइनस का साइन माइनस क्लोजिंग के साथ कट हो जाएगा, सो क्लोजिंग इन्वेंटरी वी कैलकुलेटेड 90,000 फॉर द फर्स्ट टाइम, वी कैलकुलेटेड वन मिसिंग वैल्यू इन द क्वेश्चन, ठीक है. एवरी टाइम आई एम टेकिंग द हेल्प ऑफ माई एल्जेब्रिक इक्वेशंस, आई एम फाइंडिंग आउट द मिसिंग वैल्यू, सो दिस कम्स टू मी 90,000. एवरेज इन्वेंट्री निकालो. नाउ एवरेज इन्वेंट्री इज इक्वल टू, ऑरली हो जाता है सारा कुछ, एवरेज इन्वेंट्री इज इक्वल टू ओपनिंग, ओपनिंग इज 60, क्लोजिंग आपने निकाली 90, दोनों को एड किया 150, 150 डिवाइडेड बाय 2, दैट कम्स टू मी 75,000, सो आंसर इज 4 टाइम्स. एनी डाउट टू एनीवन? साल में चार बार आप नया सामान खरीद के लेके आते हैं और बिक जाता है, इट मींस कि मिनिमम 3 मंथ्स का सामान, 3 मंथ्स के लिए सामान गोडाउन में पड़ा रहता है और फिर बिकता है, मींस सामान को बिकने में 3 महीने लग जाते हैं, ठीक है. लो है रेशियो, कंपनी शुड इंप्रूव इट. 70th इलस्ट्रेशन देखो, CORFO, दैट इज कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस डिवाइडेड बाय एवरेज इन्वेंट्री, एंड एवरी टाइम आंसर कम्स टू अस इन टाइम्स. सारी टर्नओवर रेशियोस का आंसर प्लस ICR का, ICR वाज माय सॉल्वेंसी रेशियो, इंटरेस्ट कवरेज रेशियो, वो भी टाइम्स में आंसर है, तो ओवरऑल 5 रेशियोस का आंसर टाइम्स में आता है, ठीक है. 70th देखो, लेट मी रीड द इंफॉर्मेशन फॉर यू. ओपनिंग प्लस परचेसेस, और हमें रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन दे रखा है. स्टूडेंट्स, कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन निकालने का एक और फॉर्मूला भी होता है, सेल्स में से अगर जीपी माइनस कर दो तो भी तो COGS आती है. सो दिस इज एन अनदर वे टू कैलकुलेट COGS. अगर क्वेश्चन में परचेसेस डायरेक्ट एक्सपेंसेस नहीं दे रखे और सेल्स और जीपी दे रखा है तो भी आप कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन निकाल सकते हो. सो आई हैव इन द क्वेश्चन सेल्स 320,000, जीपी 25% ऑन सेल, ये सेल है, इसका 25% मींस 1/4, ठीक है, 1/4 मींस 80,000, मैंने माइनस किया, इट मींस की तो भी आपके पास 240,000 CORFO आ गया. एनी डाउट अबाउट इट्स कैलकुलेशन? आई अप्लाइड अ डिफरेंट फॉर्मूला, यू हैव टू पुट अ स्टार ओवर देयर इन योर बुक. फॉर द फर्स्ट टाइम वी आर नॉट अप्लाइंग द फॉर्मूला ओपनिंग इन्वेंट्री प्लस परचेसेस प्लस डायरेक्ट एक्सपेंसेस, बिकॉज डायरेक्ट इन्फॉर्मेशन इज नॉट बीइंग गिवन, राइट. नाउ व्हाट टू डू? फिर से क्लोजिंग इन्वेंट्री नहीं है क्वेश्चन में, हाउ टू कैलकुलेट क्लोजिंग इन्वेंट्री, इसका फॉर्मूला पुट करो. नाउ CORFO इज इक्वल टू 240,000, अब इसका फॉर्मूला लगाओ, ओपनिंग है प्लस परचेसेस माइनस क्लोजिंग इज इक्वल टू 240,000, ओपनिंग उसने दे रखी है, परचेसेस है, यस परचेसेस भी है, ओपनिंग इज 29,000, परचेसेस इज 240,000, 240,000 इज इक्वल टू माइनस क्लोजिंग लिख लो, क्लोजिंग निकालना है आपको, इज इक्वल टू 240,000, फटाफट करवाओ, 29 प्लस 42 271, ठीक है, 271 उधर जाके माइनस हो जाएगा, सो क्लोजिंग वी आर गेटिंग 31,000, माइनस के साथ माइनस का साइन कैंसिल हो जाएगा, 31 इज क्लोजिंग, 29 इज ओपनिंग, दोनों को ऐड किया 60, डिवाइड किया 2 से 30, सो एवरेज इन्वेंट्री इज 30,000, CORF we have already calculated 240,000, so answer is 8 times. Any doubt to anyone? साल में 8 बार नया सामान खरीदते हैं और वो बिक जाता है, very high ratio and a good efficiency of the company. Means company is dealing in a fast moving product. Company pile up नहीं करती सामान को, ये सामान खरीद के लाती है और ये बिक जाता है, 1 महीने से थोड़े से ज्यादा दिन लगते होंगे, साल में अगर 8 बार है 12 महीने ही तो है, ठीक है, 1.5 month के करीब लगता है, सामान आता है और हमारा बिक जाता है, फिर हम नया सामान खरीदते हैं, साल में 8 बार, 8 times वी बाय द मटेरियल एंड वी टर्न इट इन टू सेल्स, दिस इज व्हाट द एफिशिएंसी ऑफ द कंसर्न इज बीइंग जज्ड विद इट. 71st देखो, 71st करने के बाद वी विल सी फ्यू बैक एक्सरसाइज क्वेश्चंस. 71st देखो, फॉर्मूला याद हो गया होगा बच्चों सबको, व्हाट इज द फॉर्मूला? कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, और इफ इट इज नॉट पॉसिबल टू कैलकुलेट इट इन द क्वेश्चन, then revenue from operation can be replaced with it, but first priority is always being given to COGS, which we were calling it in our plus one class, but now we call it cost of revenue from operation divided by average inventory. If in the question
क्लोजिंग इन्वेंट्री इज नॉट गिवेन, यू शुड ट्राई टू कैलकुलेट इट. लेकिन अगर ओपनिंग नहीं दी, नो नीड टू कैलकुलेट इट. ओपनिंग आमतौर पे हो सकता है कि ना हो सकता है कि नया बिजनेस स्टार्ट हो. एवरी टाइम आई कैलकुलेटेड क्लोजिंग एज अ मिसिंग वैल्यू. जितनी भी मिसिंग वैल्यू वाले करें, क्लोजिंग ही मैंने फाइंड करी है, ओपनिंग वो खुद देता है. राइट, आगे चलते हैं. दिस इज 71st आई एम गोइंग टू सॉल्व. ओपनिंग इज गिवेन, क्लोजिंग इज गिवेन, पहली इलस्ट्रेशन जैसा ही. रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन दे रखा है. और यस, वेरी गुड क्वेश्चन वंस अगेन. ही मीन कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन इज इक्वल टू रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन माइनस जीपी. ठीक है, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन ही इज गिविंग टू मी 3 lakh. जीपी कौन बताएगा कितना होगा? ही इज सेइंग जीपी इज 25% ऑन कॉस्ट. ही इज सेइंग जीपी इज 25% ऑन कॉस्ट. इसका 25% कर लो, ये तो सेल है, तो कॉस्ट को 100 मानेंगे. लेट अस चेक सीपी, करवाया हुआ प्लस वन क्लास में. लेट अस चेक सीपी इज इक्वल टू 100. प्रॉफिट कितना है? 25. किसका? कॉस्ट का. इसका 25 हुआ, सेलिंग प्राइस 125 हुआ. रिलेशन इज डन. अब क्या करें? नाउ जीपी इज इक्वल टू, आपको सेल दे रखी है 3 lakh. ये जो 3 lakh है 125 के पीछे है, क्योंकि ये एसपी आया ना, ये 125 के पीछे है. 125 से डिवाइड करो, 25 से मल्टीप्लाई करो, 5 पे कैंसिल हुआ 60,000. सो जीपी कम्स टू मी 60. अगर आप 3 lakh का 25% निकालते तो वो 75,000 होता. गलत होता, बिकॉज दिस टाइम परसेंटेज ही इज नॉट गिविंग ऑन सेल. इससे पहले वाली इलस्ट्रेशन में उसने जीपी सेल पे दिया था, तो मैंने सेल से मल्टीप्लाई करके 100 से डिवाइड कर दिया था. लेकिन यहां पे जीपी इज ऑन कॉस्ट, सो आई अस्यूम्ड कॉस्ट इज इक्वल टू 100. प्रॉफिट इज 25. किसी चीज की कॉस्ट अगर 100 रुपया हो और प्रॉफिट आप 25 कमाओगे तो डेफिनेटली एसपी 125 आएगा ना. सो यू डिवाइडेड योर एसपी, मतलब सेलिंग प्राइस मींस रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन विद 125 एंड यू मल्टीप्लाइड इट विद व्हाट? ग्रॉस वैल्यू. सो दैट कम्स टू मी 240. 240 इज योर COREFO डिवाइडेड बाय एवरेज इन्वेंटरी. वो पहली इलस्ट्रेशन जैसा ही है. 29 प्लस 31 60. 60 डिवाइडेड बाय 2 दैट इज 30,000. Once again, it is 8 times. Any doubt to anyone? Done? So, ek naya concept aapko sikhaya. You can put a star over that. That sometimes the GP can be on sale, GP can be on cost price. The same question he can put in your MCQ. MCQ mein same question aa sakta. Right? Chale aage. बैक एक्सरसाइज मैंने बोला, चलो बैक एक्सरसाइज पे. सेवेंटी 77th क्वेश्चन देखो. फॉलोइंग फिगर्स हैव बीन एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम शिवालिक मिल्स लिमिटेड. 77th ओपनिंग इन्वेंटरी जो भी दिया है, पहले मैं बोर्ड पे लिखती हूं. Opening inventory he is giving 60,000. Closing inventory he is giving 1 lakh. दोनों को add करके 160 बना. साथ में मैंने average inventory निकाली, 2 से divide किया. That comes to me denominator तो मेरे पास directly आ गया 80,000. Done. आपकी प्रायोरिटी भी यही होनी चाहिए. जब तक आपके माइंड में फॉर्मूला नहीं है, यू आर नॉट एबल टू कैलकुलेट न्यूमिरेटर एंड डिनोमिनेटर. मेरे दिमाग में फॉर्मूला है एवरेज इन्वेंट्री. सो मेरे पास ये ओपनिंग थी, ये क्लोजिंग थी, मैंने दोनों को ऐड किया, डिवाइड बाय 2 किया, मेरे पास एवरेज इन्वेंट्री आ गई. यस, वेरी गुड क्वेश्चन. आईटीआर हम लोगों से थोड़ी ना पूछा, कहता मेरे को पता आईटीआर 8 times है. खुद ही कैलकुलेट करके दी. आपसे क्या पूछा, कहता जीपी भी निकालो और रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन भी निकालो. निकाल लेते हैं, कोई बात नहीं. लेट्स सी आईटीआर का फॉर्मूला बोलो. COREFO डिवाइडेड बाय एवरेज इन्वेंट्री आई कैलकुलेटेड is equal to 8 times. I just cross it multiply, crosswise multiply, that comes to me 640. Mark it as 1. Cost of revenue from operation I calculated 6,40,000. Now apply your mind. मैंने तो सेल निकालनी है, जीपी की परसेंटेज दे रखी है. जीपी ही हिमसेल्फ इज सेइंग 25% ऑन कॉस्ट. तो ये कॉस्ट तो आई है स्टूडेंट्स. This is cost.
इसी का 25% है, मींस इसी का 1/4, सो जीपी विल बी 6,40,000 का 25%, 1/4, 160। देखो जीपी का आंसर 160 है। अब क्या पूछा उसने, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन निकालो। रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन कैसे निकलेगा, हु विल टेल? COR FO में जीपी ऐड कर दो। अगर रेवेन्यू में से जीपी माइनस करके COR FO आती है तो COR FO में जीपी ऐड कर देंगे तो सेल आ जाएगी। 640 में से 160 ऐड करो, इट कम्स टू मी 8 लाख। आंसर चेक करो, 8 लाख। रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन इज 8 लाख। आई कैलकुलेटेड हियर 8 लाख, एंड इससे पहले मैंने कौन सा निकाला, जीपी। सो फॉर द फर्स्ट टाइम इन द क्वेश्चन ही हिमसेल्फ हैज कैलकुलेटेड ITR। उसने ITR खुद कैलकुलेट करके मेरे को 8 टाइम्स दी थी, ठीक है, जिसकी हेल्प से मैंने न्यूमिरेटर निकाला। न्यूमिरेटर पूछा ही नहीं उसने, उसने पूछा ही क्या है, मेरे को रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन बताओ और जीपी बताओ। सो आई अप्लाइड द फॉर्मूलाज एंड आई कैलकुलेटेड द मिसिंग वैल्यू। मैं बार बार बोल रही हूँ, रेशियोज के चाहे 15 या 16 फॉर्मूलाज हैं, उन फॉर्मूलाज में से आगे 5-7 फॉर्मूलाज और, लाइक अ न्यू फॉर्मूला यू आर लर्निंग। सेल का फॉर्मूला, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन कैसे निकलता है, कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन कैसे निकलता है, एवरेज इन्वेंट्री कैसे निकलता है। सो इन अ सिंगल रेशियो 3 फॉर्मूलाज वी लर्न, ठीक है। दिस ऑल यू कैन रिटेन, यू कैन लर्न विद प्रैक्टिस। 78th देखते हैं, सी 78। फर्स्ट टाइम इन द क्वेश्चन ही इज गिविंग मी क्रेडिट रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, व्हाट इट मींस। सिंपल नाम इसका क्या होगा बेटे, क्रेडिट रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन का सिंपल नाम बोलो, क्रेडिट सेल, उधार पे बेचा गया सामान 6 लाख। फिर उसने बोला कैश रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, इसका नाम क्या होगा, सिंपल कैश सेल्स। कोई बात नहीं, हमें सारे टर्म्स पता है, इट मींस की कुल मिला के टोटल सेल तो 8 लाख हुई। रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन यू गॉट इट 8 लाख। आगे चलते हैं, जीपी फिर से 25% ऑन कॉस्ट दे रखा है। किसको 100 मानोगे, किसको 100 मानोगे और दूसरी चीज निकालोगे, कॉस्ट को 100 मानेंगे, जिसके ऊपर परसेंटेज दी होती है उसे 100 मानते हैं। So cost is to be assumed as 100 and GP is 25%. So selling price will be 125. So this is selling price. Can you calculate GP? Calculate karo. GP is equal to 8 lakh. Kya relation bataya maine? CP is to be assumed as 100. Profit is equal to 25. So SP will be 125. So this 8 lakh is beyond 125. Aapne GP nikalna hai. 5 ke table pe cancel hua. That comes to us 160. So gross profit I can, though I haven't read the full statement, लेकिन मेरे को लगा कि इसकी शायद मेरे को जरूरत पड़ेगी और पड़ती भी है formula में। Revenue from operation में से GP minus कर दो तो cost of revenue from operation आ जाता है, जो formula में आपका numerator है। So cost of revenue from operation according to me will be 8 lakh minus 160 is equal to 6,40,000. अब कहीं पे मेरे को average inventory पता चल जाए तो ITR निकल जाएगी। देखते हैं आगे क्या बोला। फिर से अच्छा क्वेश्चन, चलो जी अगले रिलेशन, ये चीजें याद रखना, 8 लाख 1 लाख 60 हजार। आगे देखो क्या लिखा, अगेन समथिंग न्यू ही हैज पुट इन दिस क्वेश्चन। ही सेज, रिलेशन देखना जरा, क्लोजिंग इन्वेंट्री इज 3 टाइम्स द ओपनिंग इन्वेंट्री। क्या मतलब है इसका, अगर मैं ओपनिंग इन्वेंट्री को एक्स मानूं तो क्लोजिंग इन्वेंटरी 3x होगी, ठीक है, 3 टाइम्स द ओपनिंग इन्वेंटरी। अगर मैं वर्डिंग चेंज करूं, 3 टाइम्स मोर देन द ओपनिंग इन्वेंटरी, तो क्या होगा, तो क्या होगा। उसने तो लिखा 3 टाइम्स द ओपनिंग इन्वेंटरी, तो मैंने ओपनिंग इन्वेंटरी को x माना तो क्लोजिंग 3x हो गई। अगर वो वर्डिंग लिखता 3 टाइम्स मोर देन द ओपनिंग इन्वेंटरी क्या होता, 3x प्लस, ऊंचा तो बोलो, x प्लस 3x, बिल्कुल ठीक, मोर देन मतलब जितना ओपनिंग है उसमें ऐड करो 3 गुना ज्यादा। अगर मोर देन, ऐसा क्वेश्चन भी आएगा,
थ्री टाइम्स मोर देन द ओपनिंग इन्वेंट्री, जितना ओपनिंग इन्वेंट्री है उसमें उसका तीन गुना ज्यादा एड कर दो तो आपका क्लोजिंग इन्वेंट्री आएगा। यहाँ पे तो चलो मोर देन है नहीं, थ्री टाइम्स द ओपनिंग इन्वेंट्री ही लिखा है तो मेरे लिए इजी है। और कहता ओपनिंग इन्वेंट्री, मैं आपको बता देता हूं कैसे निकालना है। ओपनिंग इन्वेंट्री वॉज 10% ऑफ कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, तो दोनों का डिफरेंस कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन है CORFO 640। कहता 640 का 10% ओपनिंग इन्वेंट्री है, मीन 64,000 है। क्लोजिंग इन्वेंट्री कितनी हो गई इसका थ्री टाइम्स, करो फिर मल्टीप्लाई 64,000 इंटू थ्री 000, दिस इज 12, 18 और 19, 1,92,000 इज योर क्लोजिंग इन्वेंट्री। एवरेज इन्वेंट्री निकाल लें, एवरेज इन्वेंट्री इज इक्वल टू 1,92,000 इज क्लोजिंग, 64,000 इज ओपनिंग डिवाइडेड बाय 2, कितना बना बेटा जी 000, दिस इज 6, 256 डिवाइडेड बाय 2, इट कम्स टू मी 128। डन, कांट यू कैलकुलेट ITR नाउ, करो कैलकुलेट CORFO डिवाइडेड बाय एवरेज इन्वेंट्री, दिस इज इक्वल टू, बोलो जी CORFO कितना है 6,40,000 डिवाइडेड बाय 1,28,000, देखो कैंसिल होता है 6,40,000 डिवाइडेड बाय 1,28,000, देखो कैंसिल होता है, व्हाट इज आंसर, 5 पे चला जाएगा, जाएगा 5 पे, करके देखो 128 × 5 = 40, 4 = 12, 5 = 60, 64, बिल्कुल ठीक 5 पे जाए, सो मैचिंग विद द बुक वी अराइव्ड एट द आंसर। कोई भी स्टेप ना समझ आया हो यू कैन आस्क व्हाट वाज न्यू, एवरीथिंग वाज न्यू हियर, ही एस्टैब्लिश्ड द रिलेशनशिप बिटवीन ओपनिंग एंड क्लोजिंग इन्वेंटरी, ही सेज क्लोजिंग इन्वेंटरी इज थ्री टाइम्स द ओपनिंग इन्वेंटरी। If I am knowing the opening inventory, then only I will be calculating closing, na? मान लो मैंने opening गलत निकाली, closing भी गलत निकलना, average भी गलत निकलना, answer भी गलत निकलना। So you need a practice, right? अगला अपने आप करो। 79th का first case अपने आप करो। Everybody will solve. 79th question, case number 1. Solve it, hurry up. किसी का? Castle is, yes, very good question once again. So many things we need to calculate. He says cash sale is, ध्यान से समझना हर step को, 25% of credit sale. अगर मेरे को credit sale पता चलेंगी तभी ही मैं cash sale निकाल पाऊंगी और दोनों को add करके मैं total sale निकाल पाऊंगी, है ना। हमें क्या दे रखा है question में, अगला relation, चलो ये तो हमें ऐसे पता नहीं चलना, 25% okay, credit sale he is giving, credit sale is 3 lakh दे रखा है, सो कैश सेल विल बी 3 लाख का 25%, 25% मींस 1,475,000, सो टोटल रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन 375 आ गया, टोटल सेल जिसे बोलते हैं, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन दोनों को ऐड कर दो इज इक्वल टू 3,75,000, सो दिस इज नंबर 1 वी कैलकुलेटेड। आगे क्या बोला, जीपी इज 20% ऑफ, यस वेरी गुड, फिर से GP is 20% of revenue from operation means of sale, क्या करूं किसका 20% कैसे निकालूं GP, चलो अभिषेक बोलो GP कैसे निकालूं, दोबारा बोलो 3, हाँ गलत, अपॉन 100 into 20 because this time GP is on sale, तो sale को ही 100 मानना, had it been on cost फिर आप ठीक थे, sale पे है ना, ठीक है, तो सेल को 100 ही मानना, जिसके ऊपर परसेंटेज ऑफ जीपी है उसे 100 मानना, तो सेल इज ऑलरेडी विद मी, ये तो बहुत आसान है, जब सेल पे है और सेल गिवन है फिर तो बहुत आसान है, फिर तो कुछ अजम्पशन ही नहीं लेना, इसका 20% निकालो कितना बनता 75,000, सो जीपी कम्स टू अस 75, दोनों का डिफरेंस कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, निकालू कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, वी नो व्हाट वी नो, CORFO is equal to RFO minus GP, RFO is 375 and GP we calculated right now 75,000, so it comes to me 3 lakh, formula ka numerator I calculated 3 lakh, dono bolo samajh aaya, 20% of sale hai, haan to theek hai, sale ka hi nikala hai, isi ka nikalna hai,
कॉस्ट होता तो फिर अजम्पशन लेना था ना, ठीक तो किया मैंने, यही तो मैंने अभिषेक को बताया। इफ इट इज कॉस्ट तो इसे 120 से डिवाइड करके और 20 से मल्टीप्लाई करते। इट्स ऑन सेल तो सेल को ही 100 मानना, सेल वाला तो आसान होता हमारे लिए। दोबारा बोलो, हाँ 20 ऊपर, ठीक है आगे चलो। ओपनिंग और क्लोजिंग इन्वेंट्री अगर पता चल जाए तो हमारा क्वेश्चन आसान हो जाएगा। Yes, he is giving me closing inventory 160, opening inventory 40,000, दोनों को ऐड किया 2,00,000 बना, divided by 2 किया 1,00,000, ठीक है। और 3,00,000 is my, बोलो cost of revenue from operation, देखो answer 3 times है, any doubt to anyone? With step and with peace of mind, with cool mind, you need to solve the question and before that you have to learn the formula. केस टू भी करते हैं, लेट्स सॉल्व दिस क्वेश्चन फुली। केस टू पढ़ो, देखो समझ आता है आपको केस टू। 79th वंस अगेन एंड केस टू आई एम सॉल्विंग। केस टू डन। कैश सेल इज 20% ऑफ टोटल सेल, चलो जो रिलेशन है बोले वो लिखते हैं। कैश सेल इज 20% ऑफ टोटल सेल्स, डन। आगे चलते हैं, क्रेडिट सेल इज 4,50,000। बच्चों यहां पे पहले रुकते हैं, ये रिलेशन अब की बार टोटल सेल पे है, तो लेट अस अज्यूम टोटल सेल इज इक्वल टू एक्स। एक्स इज इक्वल टू, बोलो एक्स इज इक्वल टू, बोलो कैश प्लस क्रेडिट, कैश प्लस क्रेडिट, राइट। कैश क्या है 20% ऑफ एक्स, सही यस और नो? 20% ऑफ एक्स, 20% ऑफ एक्स मींस एक्स ओवर 5 प्लस क्रेडिट आपको गिवन है, समझ आ रहा है? स्टेप एक स्टेप मैंने छोड़ दिया, 20% ऑफ एक्स करना था तो एक्स ओवर 5 लिख सकते हैं ना उसे, ठीक है। चलो एक्स की वैल्यू निकालो, फिर अलजेब्रिक इक्वेशन बन गया, एक्स ओवर 5 इधर आके माइनस, वो उधर का उधर ही रहा, 4,50,000 5x माइनस x 4x 5 से मल्टीप्लाई करो, 4,50,000 को 5 से मल्टीप्लाई करो, 5 25 2 22,50,000, चेक करो 5 से क्रॉस मल्टीप्लाई, ठीक है 22,50,000, उसे 4 से डिवाइड करो, x की वैल्यू निकालो, 22,50,000 डिवाइडेड बाय 4 22, 12,50,000 होता, 12,50,000 6 25 बनेगा, चेक करो x की वैल्यू, मतलब टोटल सेल वी कैलकुलेटेड 6,25,000। पहले चेक करो ये कैलकुलेशन, नहीं तो आगे जाके गलत हो जाना। देखो 22,50,000 डिवाइडेड बाय 4 6 24 25 ही बनता है, कुछ तो बोलो, गलत है, 5,000, ये है जी वैल्यू, मैंने कैंसल गलत किया, ठीक है। सो सेल आ गई आपके पास, किस चीज की वैल्यू आई? एक्स की, एक्स ही तो मैंने माना था टोटल सेल को, टोटल सेल आई अज्यूम एक्स, ठीक है। अब आगे चलते हैं, और क्या पॉसिबिलिटी है? यस, अब की बार दिस इज सेल ना, और यू कैन से रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन। अब की बार सम्यक है अभिषेक, जीपी इज गिवन ऑन कॉस्ट, तो कॉस्ट को क्या मानेंगे? 100, प्रॉफिट कितना है 25, सेल कितनी होगी 125। अब इसको 125 से डिवाइड करें, जीपी निकालो, जीपी इज इक्वल टू 5,62,500 डिवाइडेड बाय 125 इनटू 25, 5 पे जाता है, करो कैंसिल 5 पे, 5,62,500 डिवाइडेड बाय 5, हरी आप जीपी निकालो कितने पे जाएगा, वन लैख 1,12,500। सो जीपी वी कैलकुलेटेड 1,12,500, कांट यू कैलकुलेट कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन? सेल में से जीपी माइनस कर दो, करो सेल में से जीपी माइनस, 1,12,500, 1,00,000 माइनस किया तो 4,50, ठीक है। सो कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन इज 4,50,000। नाउ द टर्न इज टू कैलकुलेट एवरेज इन्वेंट्री,
एवरेज इन्वेंट्री में ओपनिंग भी गिवन है, क्लोजिंग भी गिवन है। 37,500 में से 112,500 ऐड किया तो 1,50,000 बना, 1,50,000 को डिवाइडेड बाय 2 किया तो 75,000 करो जी कैंसिल 15 के टेबल पे। 15 5 सर 15 3 सर 6 टाइम्स चेक करो आंसर डन। दिस इज द वे स्टेप वाइज विद डिस्कशन, ठीक है। आपको फॉर्मूलाज माइंड में रखने हैं। यू दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हियर, व्हाट इज टू बी अज्यूम्ड एज 100। हैड इट बीन ऑन सेल तो मैं 25 डिवाइडेड बाय 100 ही करती। एज इट इज ऑन कॉस्ट तो कॉस्ट आई अज्यूम 100, यहां पे मैंने लिखा था कॉस्ट आई अज्यूम 100, प्रॉफिट हमारा 25, तो सेल कितनी होगी 125। तो मैंने सेल को 125 से डिवाइड किया और 25 से मल्टीप्लाई किया। सो दिस इज अ हाइलाइटिंग पॉइंट ऑफ द क्वेश्चन। अगर यहां पे कहीं अजम्पशन गलत हो गई तो कैलकुलेशन गलत हो जाए, ठीक है जी। सो दिस होल क्वेश्चन ही कैन पुट इन द फॉर्म ऑफ एमसीक्यू। आंसर वो 3-4 देगा, आपको करेक्ट को क्या करना है टिक करना। एनी डाउट? चले आगे। आई थिंक दैट इज एनफ फॉर टुडे, बाकी कल कंटिन्यू करेंगे, इसे वाइंड अप करेंगे और अगली दो रेशियोज कंप्लीट करेंगे, TR एंड TPTR, ट्रेड रिसीवेबल टर्नओवर रेशियो एंड ट्रेड पेएबल टर्नओवर रेशियो, वी विल डू टुमारो।